वेलकम टू साई बाबा ऑटो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। आज मेरे पास एक वर्ना 2013 का मॉडल। कस्टमर का कंसर्न है गाड़ी मिसिंग कर रहा है और उसका चेक लाइट ब्लिंक कर रहा है। तो हम इस वीडियो में चेक करेंगे कि इसका प्रॉब्लम किधर है, वर्ना है। और आपको मैं बता रहा हूँ इसका एक चेक लाइट ब्लिंक कर रहा है और गाड़ी में मिसिंग है और ये गाड़ी है ऑटोमेटिक। तो फ्रेंड्स इसको अभी मैं हल्का सा रेस करूँगा तो एक मालूम पड़ रहा है कि गाड़ी में मिसिंग है। तो हम इसको स्कैन करके भी देखेंगे कि इसका प्रॉब्लम किधर है। तो हम जाएंगे हुंडई में। हुंडई ओके, सिक्सटीन पिन ऑटोमेटिक सिलेक्शन में सर्च में आएंगे। ये हमारी 2013 की वर्ना है और 1.6 पेट्रोल गाड़ी है। इसका हेल्थ रिपोर्ट एक बार चेक कर लेंगे ये क्या प्रॉब्लम कर रही है गाड़ी। फॉल्ट तो आ गए, इसमें 4 फॉल्ट आ रहे हैं। देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट दिखाते हैं। तो फ्रेंड ये स्कैन हो गई गाड़ी। तो आप देखेंगे इसमें जनरेटर फेल्ड, एफ टर्मिनल सर्किट हाई, रैंडम मिस फायर डिटेक्टेड, सिलेंडर 2 मिस फायर डिटेक्टेड, सिलेंडर 1 मिस फायर डिटेक्टेड। मतलब फॉल्ट एक ही है ये दोनों जगह इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में। जनरेटर बोले तो उसका ज़्यादा करके ऑल्टरनेटर ही होता है, उसका भी टर्मिनल की सर्किट हाई बता रहा है। तो भी हम इसको चेक करेंगे और इसका 2 और 1 नंबर जो मिस फायरिंग कर रहा है रैंडमली। तो उसको टोटली हम लोग डायग्नोस करेंगे इसका फॉल्ट है किधर। एक बार इसका DTC में क्लियर कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स इसका जो जनरेटर का फॉल्ट है वो तो फ्रेंड्स ये हम लोग ने प्लग निकाला है। ये प्लग में आप देखिएगी ना तो प्लग में ऑयल आ रहा है। तो ये प्लग सब रिप्लेस करना है और ये प्लग शॉर्ट भी है। तो ये प्लग रिप्लेस करना है और अंदर की जो टैपिट कवर पैकिंग है वही मैं आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि ये टैपिट कवर पैकिंग से ही इसमें ऑयल आ रहा है प्लग में। तो इसके लिए ये मिस फायर कर रहा है। अभी ये पूरा चेंज करता हूँ मैं। तो फ्रेंड इसमें प्लग में ऑयल आने के कारण हम लोग ने इसका टैपिट कवर खोला। टैपिट कवर ये एक इधर है और दूसरा पोजीशन पे ही है। ये जितना इसका सील दिख रहा है ना ये सब सील ख़त्म हो चुका है, देख रहे हो आप, यहाँ से कट भी गया है। तो मैंने इसके सब ओरिजिनल पार्ट्स मंगा लिया है। ये आप देख रहे हो सब ये हुंडई के ये चारों स्पार्क प्लग है। ये प्लग 337 का एक प्लग है, ये 4 प्लग है और ये इसका टैपिट कवर पैकिंग है जो 1527 रुपये का है। ये सब ओरिजिनल मैंने पार्ट्स मंगा लिया है इसको। तो फ्रेंड्स ये सब मैं इंस्टॉलेशन करने के बाद आपको गाड़ी स्टार्ट करके बताता हूँ। तो फ्रेंड्स मैं ये गाड़ी स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ। इसमें कोई चेक लाइट नहीं है और जो भी इसका प्रॉब्लम था वो मैंने क्लियर कर दिया। जो गाड़ी मिसिंग कर रहा था, रैंडम मिस फायर आ रहा था, तो आपको मैंने बताया जैसा टैपिट कवर पैकिंग, प्लग और उसको मेरे को 2 कॉइल भी डालना पड़ा था जो रैंडम मिस फायर हो रहा था 1 नंबर और 2 नंबर का। और मैं अभी आपको ऑलरेडी मैंने डायग्नोस भी करके रखा है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें अभी कोई भी फॉल्ट नहीं है, टोटल 0 फॉल्ट है, सब नॉर्मल है। तो फ्रेंड्स आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आने वाले टाइम पे इससे अच्छी वीडियो अपलोड करते रहूँगा। थैंक यू फ्रेंड।